friends, welcome back to my channel Pankhuri and Pakhi. Today I am going to show you my Mobil set. इस Mobil सेट में हमें जो पहली चीज मिली है वो है इंस्ट्रक्शन मैनुअल. इसकी हेल्प से हम अपने Mobil सेट को कंप्लीट कर सकते हैं. चलिए देखते हैं इस Mobil सेट में हमें क्या क्या चीजें मिली हैं. क्योंकि ये सेट एक पार्क सीन सेट है, हमें मिली हैं कुछ फेंसेस और गेट, कुछ कैरेक्टर्स के साथ हमें मिला है एक पर्स और एक कैप. ये है जंगल जिम के पीसेस. ये हैं ट्रीज, बेंच, एनिमल्स, कुछ फ्लावर्स और चिड़िया. ये हैं कुछ स्विंग्स. चलिए तो इस इंस्ट्रक्शन मैनुअल की हेल्प से Mobil सेट को असेंबल करते हैं. चलिए इस Mobil सेट को पूरा अरेंज करते हैं. मम्मी चलो पार्क चलते हैं. अच्छा बेटा चलो चलते हैं. लो बेटा हम पार्क आ गए. अच्छा मम्मा मैं जंगल जिम पे जा रही हूँ. ओके बेटा जाओ, मैं बेंच पे बैठी हूँ.
देखो, मैं घोड़े पे झूल रहा हूँ। हाय प्रियांश। हाय, देखो मैं गोल गोल घूम रहा हूँ। देखो मैं भी जंगल जिम पे जा रही हूँ। मैं स्विंग पे हूँ। This is such a wonderful set. I loved it. तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? कमेंट करके जरूर बताएं। इस प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस। बाय। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करें। थैंक यू, बाय।